अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको गले की बलगम के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि गले की बलगम का हल क्या है। गले की बलगम तंग करती है जब आप किसी महफिल में बैठे हों या किसी फंक्शन में गए हों, तो बार बार गले में बलगम तंग करती है। तो गला, जब आप गले की आवाज़ें निकालती हैं तो आप डिस्टर्ब होती हैं और आपको और महफ़िल में भी खलल पड़ता है, फैशन में बहुत शर्मिंदगी होती है। तो इसलिए मैं आपको गले की बलगम का हल बता रहा हूँ। जब गले की बलगम आपको तंग करे, उसका हाल ये है कि आप 1 गिलास दूध लें। 1 गिलास दूध में आप 3 अदद छुहारे की उसकी गुठलियाँ निकाल लें। निकाल कर छुहारे आप दूध में डाल दें और उस दूध को किसी पतीले में डालकर, किसी बर्तन में डालकर चूल्हे पे रख दें और उसे उबाला दे दें। जब उबाला आ जाए तो उसे उतार लें और ठंडा कर लें, और जो छुहारे हैं वो निकाल लें और जो दूध है वो ठंडा करके पी लें। उसके पीने से जो आपकी जो बलगम है गले की, वो तंग नहीं करेगी और आपकी तबीयत सही रहेगी और महफ़िल या किसी फंक्शन में आपको शर्मिंदगी नहीं उठानी पड़ेगी। शुक्रिया।